सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डिजिटल बाइक मास्टर। आज ये आपके सामने दो कलर खड़े हुए हैं, दो बाइक खड़ी हुई हैं। यहाँ पे आपको सामने देखने मिलेगी HF ऑल ब्लैक, साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं स्प्लेंडर प्लस i3s ब्लैक प्लस रेड कलर। यहाँ आपको भारी भरकम छूट मिलने वाली है। 14 से 15 हज़ार रुपये का आपको यहाँ पे फ़ायदा मिलने वाला है दोनों ही बैग्स में। दोनों ही बैग्स की बात करें तो यहाँ पे आपको सेम फीचर्स देखने को दोनों बैग्स में मिलेंगे। साथ ही आपको यहाँ पे प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको 14 से 15 हज़ार रुपये का इन दोनों बैग्स में डिफरेंस देखने को मिल रहा है।